भारतीय कंपनी के खांसी के शरबत के मुबैना इस्तेमाल से अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया में 66 बच्चे हलाक हो गए, जिसके बाद आलमी इदारा सेहत ने अलर्ट जारी कर दिया है। आलमी इदारा सेहत की जानिब से जुकाम, बुखार और खांसी के 4 भारतीय अद्वियात को मुज़रे सेहत करार दे दिया गया है। 66 बच्चों की हलाकत ने दुनिया की फार्मेसी खिलाने वाले भारत की साख को शदीद नुकसान पहुंचाया है। भारतीय हुकाम के मुताबिक वो आलमी इदारा सेहत की रिपोर्ट के मुंतज़िर हैं। दस्तयाब मालूमात की बुनियाद पर तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। प्रोमेथाज़ाइन, कोफिक्समेलन, मेकाफ और मैगर नामी ये सिरप अमूमन बच्चों को तजवीज़ किए जाते हैं। गैम्बिया ने भारत की मेड इन फार्मास्यूटिकल कंपनी की इन दवाओं की दरामद रोक दी है। आलमी इदारा सेहत ने अपने अलर्ट में कहा है कि इन दवाओं के जिन नमूनों की जांच की गई है, इनमें ऐसे केमिकल्स पाए गए हैं जो गुर्दों को नकारा बना देते हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक ये केमिकल्स ब्रेक फ्लूइड्स और सनती आलात में इस्तेमाल होते हैं और बाज़ अद्वियात में सस्ते मुतबादल के तौर पर भी शामिल किए जाते हैं।